सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू डे 2 ऑफ लर्निंग डाविंसी रिजॉल्व। और यहाँ पे मैंने आज लगाया है यहाँ पे कुछ मीम्स वगैरह और उसके साथ साउंड इफेक्ट्स लगाए हैं। तो वीडियो को लास्ट में चला दूंगा, आप लोग बताना कि वीडियो कैसी बनी है और अगर कोई भी कमी दिखे या फिर क्या सुधारना चाहिए मुझे आप लोग ये कमेंट करके बता सकते हो। या फिर अगर आप लोग भी सीख रहे हो तो आप लोग मेरे साथ साथ सीख सकते हो। अगर क्लिप चाहिए तो बताना, मैं क्लिप्स अपलोड कर दूँगा ड्राइव पे गूगल, और उसके बाद आप लोग डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। A few moments later.